हाँ, खांसी के उपाय है ना, एक तो ये स्वासारी या ये मुलेठी, इसका ही काढ़ा बना करके रखे रहे, इसी को ही पी ले पानी की जगह, इसका तुरंत लाभ होता है। फिर हमने ये हर्बल पे डिप वाला पे जो लोग ग्रीन टी आदि और ब्लैक टी आदि पीते रहते हैं, उसकी जगह ये। फिर जो है एक तो सुबह उठ करके शंख बजाया करें, लंबा शंख वादन करें ऐसे, ये ऐसे 10-20 बार लगातार ना, ऐसे लगातार जब 10 बार ऐसे खींचे बिना रुके, तब समझ लेना आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छा है। तो ये एक तरह से परीक्षा भी हो जाती है और एक्सरसाइज भी हो जाती है, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को की जांच भी हो जाती है। फिर ये स्वासारी ब्रोनकोम, ये खाली पेट ब्रोनकोम 2-2 और कंठामृत के साथ चूस लेते हैं तो पूरा फेफड़े अंदर से खांसी तुरंत गायब। और खाने के बाद स्वासारी या ऐसे स्वासारी अवले है, स्वासारी प्रवाही, स्वासारी गोल्ड। ओहो, आजकल कफ सिरप पी करके कितने बच्चे मर रहे हैं, उसके लिए दवाई है। कफ सिरप के लिए, सर्दी जुकाम कफ खांसी के लिए सिंथेटिक दवाएं लेने की जरूरत नहीं, जड़ी बूटी। अब वैसे देखो, सिंथेटिक दवाएं ज़्यादा ले ली तो बच्चों के लीवर किडनी फेल होगी, बच्चों की मौत होगी। ये पीना नहीं चाहिए, लेकिन हमने 8 से लेकर 28 गुना तक डोज दे के देखी। यदि ये आधी बोतल भी कोई पी जाए तो उसका लीवर किडनी फेलियर नहीं होगा। वैसे तो ऐसा पीना नहीं चाहिए, लेकिन मैं ऐसे बात बता रहा हूँ। तो आयुर्वेद का फायदा है ना कि आपने इसकी 1 चम्मच की बजाय आपने 10 चम्मच भी पी ली तो कोई दिक्कत नहीं है। तेज गर्म पानी में खांसी तुरंत गायब हो जाती है।